यह नेचर की बनाई गई अनोखी टिलर पक्षी जो कि अपने घोंसले बनाने के लिए फेमस है, क्योंकि यह घोंसला बनाती नहीं बल्कि दर्जियों की तरह सिलती है। दार्जिलिंग चिड़िया है जो कि टिलर पक्षी भी कहते हैं, जो कि भारत, श्रीलंका और चीन में पाया जाता है। अपने चोंच से पत्तों को सिलने के लिए रेशमी धागे और मकड़ी के जाल का यूज करती है। 150 से 200 टाँके लगाकर एक अनोखा घोंसला बनाती है। अपनी स्टूडियो में लोग देखा है, कमेंट करके बताना, लाइक से वीडियो को